बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग बेखैरियत होंगे। दोस्तों, मैं खलील गाजी खान से बात कर रहा हूँ। आज एक बार फिर डेरा गाजी खान में मंडी में पहुँच चुके हैं। आज आपको बकरियाँ नहीं दिखाएंगे, आज सिर्फ दिखाएंगे नाची डांसर, छोटे बच्चे और जो है ना गब्बन बकरियाँ और जो है ना बच्चों वाली बकरियाँ। मतलब छोटे बकरियाँ नहीं दिखाएंगे, वो मैंने पिछली वीडियो में दिखाए थे। तो आज आपको नाची डांसर बच्चे दिखाते हैं और प्राइस के हवाले से भी पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। बाकी पीछे मेरे आपको नज़र आ रहे हैं छोटे बच्चे दिखाएंगे, बड़े बच्चे नहीं दिखाएंगे, छोटे बच्चे होंगे। तो बाकी रेट के हवाले से मालूम करेंगे और आपको पूरी मालूमात देंगे। और अगर आपको मेरा भी कोई जानवर पसंद आता है, अगर आपने कार को करवानी है या मंडी का विजिट करना चाहते हैं या हमारे फार्म पे आना चाहते हैं, तो मेरा भी रब्ता नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है। मेरा भी आप सिर्फ इन नंबरों पर रब्ता करके हमारे फार्म पे आ सकते हैं। तो बाकी चलते हैं, वीडियो के जाने पड़ते हैं मेरा भाई। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। छोटे नाची डांसर बच्चे देखेंगे इंशाल्लाह, जो दूध पीते बच्चे होते हैं उनकी प्राइस पूछेंगे, क्योंकि दोस्तों की कमेंट आ रही थी कि खलील भाई ना दूध पीते बच्चे जो ना उनकी आप वीडियो लगाएं। तो आज वीडियो लगा के दिखा रहा हूँ। और हमारी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं वो कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। बाकी रेट वगैरह जानेंगे, मंडी की सूरत, वीडियो पसंद है लाइक शेयर जरूर करना। और सॉरी, मैं एक चीज़ बताना भूल गया था, मेरा भी अगर आप इनमें से कोई पसंद आता है, आप हमारा नंबर स्क्रीन के जो आ रहा है इन पर व्हाट्सअप भी बनी हुई है, आप इनकी स्क्रीनशॉट हमें भेज दें तो इंशाल्लाह ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी और कार को भी हो जाएगी। अगर फार्म पे आना है तो मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान है, ठीक है मेरा भाई। तो आने से पहले ये मेरे पीछे आपको नज़र आ रहा हूँ, फ्रंट कैमरे से थोड़ी सी वीडियो होगी, उसके बाद आपको बाइक कैमरे से दिखाएंगे, ठीक है मेरा भाई। अभी चलते हैं, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मेरे पीछे आपको नज़र आ रहा है मेरा भाई। तो सबसे पहले मेरा भाई ये जोड़ी आपको दिखा रहा हूँ, प्योर जो है ना पीला कलर में। तो इनकी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं मामू, क्या पैसे हैं जोड़ी के? 30,000 जी 30,000 इनकी जो ना 30,000 रुपये डिमांड कह रहा है। ये छोटे बच्चे नहीं, ये चारा खाने वाले बच्चे हैं। मामू फाइनल कितने के देंगे? दसा दे फाइनल फाइनल जो ना इनका 27,000 रुपये कह रहे हैं। आगे भी आपको दिखाने, वीडियो पूरी देखें। और ये मुझे सबसे नस्ली नजर आए हैं, अबलग प्रिंट के माशरा से खूबसूरत हैं। और ये बाकी तीन भाई के पास खड़े हुए प्योर अबलग प्रिंट के कलर भी आप देखें बिल्कुल खूबसूरत है माशरा से। ये छोटे बच्चे नहीं है, ये चारा खाने वाले बच्चे। तो इनकी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं मामू, क्या पैसे इनके? 15,000 इनकी जो ना 15,000 रुपये तीनों की डिमांड कह रहा है। फाइनल कितने परसेंट मामू? फाइनल जो है इनका 14,000 कह रहा है। लेकिन ये आपको अगर चाहिए ना, ये तकरीबन है 10 से 12,000 तक के हैं। लेकिन ये चारा खाने वाले नहीं, ये बड़े हैं। चारा खाने वाले, जो चारा खाने वाले होते हैं वो भी आपको दिखाते हैं। मेरा भी आपको पता है मंडी पे थोड़ा सा शोर भी होता है, आवाज़ सही से मिल नहीं आती। और ये सिर्फ और सिर्फ आप दोस्तों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है मेरा भाई। क्या पैसे मांगे भाई? फाइनल दसा मामू, एक की गाल दस चुके 14 फाइनल दसा फाइनल भी गुंजाइश कर छोड़ फाइनल। ये तकरीबन आपको चाहिए ना 12,000 तक मिल जाएंगे ना। और ये भाई के पास चार खड़े में, क्या पैसे हैं भाई? इनकी जो ना 10,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। फाइनल कितना है पर्सन? 8,000 में फाइनल जो ना 8,000 रुपये कह रहे हैं। लेकिन ये 5 से 6,000 रुपये के आपको मिल जाएंगे। इसका मेरा भी मसला से क्या कलर है। और ये भाई के पास चार खड़े हुए हैं, क्या पैसे इनके भाई? इनकी जो ना 8,000 रुपये डिमांड करे एक की। मामू फाइनल कितना है पर्सन? फाइनल जो ना 7,000 रुपये एक का कह रहा है। इनके मेरा भाई माशरा से प्रिंट बड़े खूबसूरत है, ये देखिए। और ये इस भाई के पास खड़े में टोटल 6 पीस हैं, 4 इसमें फीमेल हैं और 2 मेल हैं। तो इनकी भी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं मम्मी, क्या पैसे हैं? इनकी 9,000 रुपये एक दाने की डिमांड करे। फाइनल कितना है पर्सन मामू? मामू फाइनल है सा यार, असल में मंडी में शोर होता है ना, इस वजह से। फाइनल है सा मामू? चाचा फाइनल तो दे रहे 8,000 दे। फाइनल जो है 8,000 रुपये एक दाने का कह रहे हैं। लेकिन ये मेरा भी बड़े खूबसूरत कलर में थे। ये भी एक मुझे बड़ी लाट नज़र आई है। ये भाई के पास खड़े हुए हैं, 10 पीस हैं, वाइट में भी हैं, कलर में भी हैं। लेकिन उधर थोड़ा शोर था, मदद कर सकता हूँ क्योंकि इधर जो है आवाज़ थोड़ी सही आ रही होगी। ये 10 भाई के पास खड़े नाची डांसर बच्चे। तो 8 ये हैं वही है ना, और 2 ये ब्लैक हैं। मामू 10 के क्या पैसे हैं? इनका जो ना 9,000 रुपये एक दाने की डिमांड कह रहा है। फाइनल कितना है पर्सन? फाइनल कितना है पर्सन मामू? फाइनल
फाइनल जो है ना आपको ये मिलेंगे 10 पीस 80,000 रुपये के मिलेंगे, सारे के सारे नर हैं। ज़बरदस्त खूबसूरत प्रिंट में मेरा भाई, क्या खूबसूरत अल्लाह पाक ने इनको बनाया, हर कलर में, लाल भी है, वाइट भी है, ब्राउन भी है, ब्लैक भी है, ठीक है। तो ये 80,000 रुपये के आपको 10 देगा। और ये भाई के पास जो ना होटल बीतल नस्ल की पहली बार वीडियो दिखा रहा हूँ, गब्बन तैयार बकरियाँ सोने वाली। तो इनकी प्राइस पूछते हैं क्या मांग रहे हैं। मामू क्या पैसे हैं, टोटल कितनी बकरियाँ आपके पास? रेट सारे नहीं, कोई अलग अलग है। इनका जो ना 5 का 60,000 मांग रहे और इस बकरी का जो ना 40,000 रुपये मांग रहे। मामू रेट दसा जो फाइनल जरा गिन भाई होता रेट सही से दसाओ जी। 55,000 रुपये जो ना फाइनल कह रहे हैं, लेकिन मज़ीद डिस्काउंट कर रहा हूँ, रेट सही दसा। और ये 55 कह रहे हैं ना, लेकिन अगर आपको चाहिए ना ये तकरीबन आपको ये मिल जाएंगी फाइनल दसा मामू। फाइनल जो है ना 50,000 रुपये की दे रहे, सारी कन्फर्म प्रेगनेंट बकरियाँ हैं। ये दोस्तों की कमेंट आ रही थी बीतल की वीडियो लगाई, ये इनके हवाले में आपको दिखा देता हूँ। और दूसरे नंबर पे ये, और तीसरे नंबर पे ये मेरा भाई, और चौथे नंबर पे ये, और ये 5वें नंबर पे। ये 5 बकरियाँ जो ना 50,000 के हिसाब से मिलेंगी आपको, फाइनल वो कह रहा है। और ये फाइनल कितने पड़ती मामू? इसका जो ना फाइनल 40,000 रुपये कह रहा है। ज़बरदस्त तैयार बकरियाँ, इसमें 2 लाल बकरियाँ हैं और एक ब्लैक बीतल है, और 2 जो ना राजनपुरी क्रास में है। अगर आपको चाहिए ना मेरा भी, जो रात नंबर स्क्रीन के ऊपर आपको नज़र आ रहा है मेरा भी, आप इन नंबरों पे व्हाट्सअप मैसेज करें तो ये चीज़ें मेरा भी आपको मिल जाएंगी। ज़बरदस्त लाट है मेरा भाई, ये देखिए। लेकिन कोशिश करूँगा अगर आपको चाहिए ना फिर भी थोड़ी बहुत डिस्काउंट इंशाल्लाह करवा देंगे, अगर आपको पसंद आती है तो। आज जो है ना माल थोड़ा सा कम है, वो ये भाई के पास है, एक बच्चे वाली बकरी है। मामू इसके क्या पैसे हैं? 60,000 रुपये जो है इसकी डिमांड कह रहे हैं। फाइनल कितने पड़ती मामू? और इसके साथ ये मेरा भी माशाल्लाह से बड़ा प्यारा खूबसूरत बकरा है। चल नर मामू, फाइनल कितने जैसे मामू? फाइनल जो है इसका 55,000 रुपये कह रहे हैं, एक इसके साथ मेल है। फाइनल कितने बढ़ से? फाइनल जो ना 55,000 से वो करा काम नहीं है, एक मेल के साथ है। आगे भी आपको गब्बन बकरियां दिखाना, क्योंकि मंडी पे थोड़ा शोर भी है, ठीक है मेरा भाई। और ये मेरा भाई मैंने आपको पहले बताया, क्योंकि आज मैंने आपको जो ना बकरियों के रेट नहीं देने। पिछली वीडियो में मैंने जो ना रेट बताया था, आज सिर्फ मैंने कहा आपको गब्बन और नाची डांसर बच्चे दिखाने हैं। लेकिन बकरियों के लिहाज से बहुत जानवर आए हुए हैं। बकरे अगर आपने लेने हैं ना, इधर जो ना लाटें बनी हुई आपके सामने मेरा भाई, ये देख सकते हैं काफ़ी तादाद में बकरियाँ। सिर्फ मैंने कहा गब्बन की वीडियो लगाते हैं। तो बाकी मेरा भी आज के लिए इतनी वीडियो काफ़ी थी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी करना है, कमेंट भी करना है। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। और आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आपने कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। ज़बरदस्त बकरों की लाट है, ये देखिए।